साहब प्रधानमंत्री यदि ये कह रहा है वह प्रधानमंत्री कह रहा है जो दस दस लाख का सूट पहनता है और दिन में चार बार कम से कम कपड़े बदलता है वह प्रधानमंत्री कह रहा है जिसके रोज संवारने के लिए जो टीम है पूरी वो पैंतीस लाख रुपए से अधिक रोजाना खर्च करती और वो है और वह प्रधानमंत्री कह रहा है जो पांच करोड़ रुपए डे से रोजाना से अधिक अपने ऊपर खर्च करता है यदि वो गरीब है तो ईश्वर करे इस देश का हर व्यक्ति गरीब हो जाए नरेंद्र मोदी जैसे क्या। क्या नरेंद्र मोदी अब रोने वाले हैं? क्या राहुल गांधी ने कुछ ऐसा कर दिया है कि अब नरेंद्र मोदी के रोने का आ चुला है और क्या नरेंद्र मोदी अब चौकीदार के बाद में चाय वाले के बाद में फकीर के बाद में गरीब के बाद में कामदार के बाद में और न जाने क्या क्या के बाद में अब बंगाली बन गए और क्या राहुल गांधी ने मुद्दे इतने छेड़ दिए कि अब नरेंद्र मोदी को मांस मछली गऊ मुसलमान और न जाने क्या क्या याद आने लगा है क्या इसके बिना उनकी राजनीति नहीं चल सकती और शायद यही वजह है कि इस देश की जनता अब उन्हें आईना दिखाने लगी और उनके गोदी मीडिया को मार के भगाने लगी जी हां आज यही हालात राहुल गांधी ने मुद्दों पे बात करके उन्हें रोने के लिए मजबूर कर दिया है आज उदाहरण बताता हूं नरेंद्र मोदी बंगाल गए और बंगाल में जाकर कहते हैं कि मैं या तो पूर्व जन्म में बंगाली था बंगाल में पैदा हुआ था या अगले जन्म में मैं बंगाल में पैदा होऊंगा मेरा आपके साथ ऐसा रिश्ता है गजब की स्थिति वो भूत भी जानते हैं वो भविष्य भी जानते हैं और वर्तमान पूरी दुनिया देख ही रही तो जिस समय वो मगरमच्छ मच्छ पकड़ रहे थे उसी समय वो चाय बेच रहे थे उसी समय वो एनसीसी में काम कर रहे थे उसी समय वो जाके हिमालय पर तपस्या कर रहे थे और उसी समय न जाने क्या क्या पाकिस्तान जाकर के बांग्लादेश की लड़ाई लड़ रहे थे और न जाने क्या क्या कर रहे थे मैं नहीं कह रहा हूं मोदी कहते और आपने उनसे सुना ही होगा कि किस किस तरीके से कहते हैं आज वो कहते हैं कि सहजादे उन्हें रोज पचास पचास गालियां देते हैं और न जाने क्या क्या करते हैं लेकिन आप लोग दुखी मत हो ना दुखी मत होना आप लोग मैं गरीब हूं गरीब घर से हूं इसलिए मुझे कोई भी गाली दे सकता है गरीबी आ जाए राहुल गांधी के पास तो अपना मकान भी नहीं है अपनी दुकान भी नहीं है अपना प्लॉट भी नहीं अपना कुछ नहीं है सोनिया गांधी के पास भी नहीं नरेंद्र मोदी के पास में गुजरात का सबसे महंगा प्लॉट है गांधीनगर और पड़ोस वाले एक भाजपा नेता का था वो भी कब्जा लिया उन्होंने मैं नहीं कह रहा हूं रिकॉर्ड देख लीजिए उनके एफिडेविट में आपको मिल जाए उसके बाद में उनके अकाउंट में करोड़ों रुपए भगवान करे ऐसा गरीब हर कोई हो जाए उनके कई दुकानें भी हैं उनके तमाम इन्वेस्टमेंट भी हैं और जिनका एक दर्जन गाड़ियों का वह काफिला है जो 16-16 लाख की एक दर्जन गाड़ियां है वो उस विमान से चलते हैं वैसे दो विमान उन्होंने स्पेशली खरीदे जो साढ़े आठ लाख साढ़े आठ लाख के यानी सत्रह लाख के दो विमान है उनके पास बाकी जो तामधाम है वो आप सब देखते हैं तो इससे आप समझ सकते हैं इतना गरीब आदमी ये कह रहा है कल्पना कर लीजिए क्या आपको ये गरीबी चाहिए मुझे तो लगता है मुझे यदि मिले तो मैं तो कहूंगा भगवान करे ऐसी गरीबी मुझे तो मिल जाए तो आप इससे समझ सकते हैं तो नरेंद्र मोदी जब ये कहते तब राहुल गांधी कहते हैं कि लड़ाई मेरे लिए नहीं है लड़ाई किसी एक व्यक्ति या एक पार्टी के लिए नहीं है यह इस देश के लिए है इस देश के नब्बे फीसदी जो आबादी है उसके लिए है जिसमें पिछड़े हैं दलित हैं आदिवासी हैं अल्पसंख्यक हैं और गरीब सवर्ण वर्ग से वो लोग हैं जिनका सब कुछ छीना गया है और छीन करके इस देश के 22-25 पूंजीपतियों को सब सौंप दिया गया है। इस देश के 22 पूंजीपतियों को 70 करोड़ लोगों के के पास जितनी संपत्ति होती है उससे ज्यादा की संपत्ति नरेंद्र मोदी ने पिछले 10 साल में सौंप दी है यह मैं नहीं कहता हूं भारत सरकार का आंकड़ा कहता है और उसी पर राहुल गांधी कहते और जिस तरीके से ऑप्लेक्स की रिपोर्ट है कि भारत में भुखमरी की स्थिति में ढकेल दिया गया है सिर्फ उत्तर प्रदेश की यदि बात कर लें तो उत्तर प्रदेश में भारत सरकार और राज्य सरकार के आंकड़े के मुताबिक उस डबल इंजन वाली सरकार में पिछले सात आठ साल के भीतर स्थिति यह हुई है कि वहां पंद्रह करोड़ लोग ऐसे हो गए हैं जो भुखमरी की कगार में पहुंच गए हैं और जो पांच किलो अनाज पर जीवित हैं जिन्हें गरीब अन्न योजना के तहत वो पांच किलो अनाज दिए जा रहे हैं आप समझ लीजिए कितने भुखमरे लोग हो गए होंगे टोटल 22 करोड़ की आबादी उसमें पांच करोड़ ये और उसमें 18 करोड़ बेरोजगार कोई छोटे मोटी सी कुछ इधर उधर कर कुरा के काम चला गांव में चले जाइए शहरों में चले जाइए कहीं चले जाइए हर घर में बेरोजगार मिल जाएंगे उसके बाद में कहते हैं साहब डंका बज रहा है बिल्कुल डंका बज रहा है लेकिन डंका किस बात का बज रहा है कि भारत दुनिया का सबसे भुखमरा देश बन चुका है मैं नहीं कह रहा हूं नरेंद्र मोदी के आंकड़े कहते हैं और भारत सबसे ज्यादा बेरोजगार आबादी वाला देश बन गया है यह मैं नहीं कहता हूं यह आंकड़े कहते हैं भारत सरकार भारत दुनिया का सबसे दुखी देशों की श्रेणी में शामिल हो गया है यह मैं नहीं कहता हूं यह यूएनओ की जो सर्वे रिपोर्ट है उसके मुताबिक और भारत जो सबसे ज्यादा हैप्पीनेस इंडेक्स में गिर गया भारत का पासपोर्ट जो विश्व गुरु कहते हैं वो पासपोर्ट सबसे नीचे उसकी वैल्यू चली गई जिससे हमारी कभी विकसित देशों की तरफ बढ़ रहा था नरेंद्र मोदी कहते हैं दो में देश को विकसित भारत बनाएंगे दो में आप जिंदा रहेंगे नहीं रहेंगे पता नहीं है आपको आपकी हालत में होंगे आपको पता नहीं खुद नरेंद्र मोदी रहेंगे या नहीं रहेंगे पता नहीं है लेकिन साहब कहते हैं कि विकसित भारत बनेगा दो में और हालत क्या हुई भारत विकासशील देशों की भी श्रेणी से निकालकर फेंक दिया गया गरीब देशों में भुखमरे देशों तब नरेंद्र मोदी के पास जब कुछ बताने को नहीं होता कोई मुद्दा नहीं होता कोई उपलब्धि नहीं होती है तो क्या कहेंगे हमारा धर्म कहता है जिसे वो सनातन धर्म हिंदू धर्म और सारी चीजें कहते चिल्लाते घूमते हैं वो कहता है हालांकि सनातन धर्म और हिंदू धर्म कहीं किसी धर्म ग्रंथ में जिक्र नहीं है धर्म ग्रंथ में कहीं नहीं लिखा है कि कोई हिंदू धर्म नाम का कोई धर्म है या सनातन के नाम से कोई धर्म है यदि कोई जिक्र है तो वैदिक धर्म का जिक्र शास्त्रोक्त धर्म का जिक्र चाहे वेद पढ़ लीजिए वेदांग पढ़ लीजिए उपनिषद पढ़ लीजिए महाभारत पढ़ लीजिए रामायण पढ़ लीजिए गीता पढ़ लीजिए कहीं पढ़ लीजिए कहीं हिंदू शब्द नहीं है कहीं सनातन शब्द नहीं तो हिंदू शब्द मुस्लिम आक्रांताओं का दिया शब्द है उसको लेके हम कहते हैं गव से कहो हम हिंदू है कौन कह रहा है नाम दिया आपको मुसलमानों ने उन मुसलमानों ने जिन्होंने आके हां हमारे ऊपर अत्याचार किए जिनका नाम लेकर के नरेंद्र मोदी आपको ठगते तो वो नरेंद्र मोदी जब कोई उपलब्धि बताने को नहीं रहती तो हिंदू मुस्लिम की बात करते वो कहते हैं कि आपके हक छीन के मुसलमानों को दे दिए जाएंगे ये कर दिया जाएगा वो कर दिया जाएगा आपका आरक्षण कर दिया जाएगा तब सवाल उठता है कि हमारा धर्म क्या कहता है उस स्थिति में हम देखते हैं कि हमारे धर्म की जो व्यवस्था है उस व्यवस्था में बिल्कुल स्पष्ट है कि जो भी पिछड़े में आते हैं वो कोई भी जाति का हो कोई भी धर्म का हो कोई भी संप्रदाय का हो किसी भी क्षेत्र का यदि वो पिछड़ा है आर्थिक रूप से सामाजिक रूप से तो उसे पिछड़े वर्ग में शामिल किया जाएगा यदि वो उन अनुसूचित जातियों से है जिन जो छुआछूत का शिकार रही है तो वो अनुसूचित जाति में आएगा और जो आदिवासी बड़े कठोर पहाड़ी इलाकों में है उन जगहों पर है जो जनजातियों से संबंधित हैं तो वो सीड्यूल ट्राइब में आएगा तो आप समझिए बड़ी सीधी सी व्यवस्था है तो जब इस तरह से वो झूठ बोलते हैं तो आप समझ सकते हैं और खुद कहते हैं पसमानदा मुसलमानों के लिए हमने ये किया पसमानदा मुसलमानों के लिए और जब पसमांदा मुसलमानों का नाम लेते हैं और वो जिन्हें वो खुद कहते हैं कि पिछड़े हैं और जब पिछड़े में उनकी गणना होती है तो साहब उसे सांप्रदायिक रूप देने की कोशिश करते हैं लेकिन वही वही नरेंद्र मोदी जम्मू कश्मीर में चाहे बकरवाल हो चाहे गुर्जर हो चाहे दूसरे हो और इसी तरीके से तमाम सारी और जातियां हैं जो दूसरे धर्म से उन सब को कैसे पिछड़े में शामिल करके क्या कहानियां बनाते हैं आप समझ लीजिए तब हिंदू मुस्लिम नहीं होता लेकिन यदि किसी पिछड़े को इंसाफ दिया जाए जो पिछड़ा है सामाजिक तौर पे, जो धर्म परिवर्तन करके कोई भी धर्म अपनाया है तो आप उसे कहेंगे कि नहीं आपका हक मारा कांग्रेस तो कहती है राहुल गांधी तो यही तो कहते हैं इसीलिए इनको ये रोना आ रहा है वो कहते हैं हमारी सरकार आते ही हम जातिगत जनगणना कराएंगे और जितने हैं सबका आर्थिक सर्वे करा करके तैयार करेंगे कौन किस किस तरीके से परेशान हालत में है कौन गरीब है कौन कैसा है किस हालत में और फिर उसको क्या नया संगत हक मिलना चाहिए उसके लिए काम करें यही तो पूरा देश चाहता है कि निश्चित रूप से उस वर्ग को हक मिलना चाहिए ना कि उन दस परसेंट लोगों को मिलना चाहिए जो देश में आज भी राज कर रहे हैं कल भी राज करेंगे और नरेंद्र मोदी के शासन काल में वो लूट लूट के अपने घर भर रहे हैं और उसके लिए तमाम गुनाह कर रहे हैं इलेक्ट्रोल बॉन्ड के जरिए कर रहे हैं दूसरे और तरीकों से कर रहे हैं और किस किस तरीके से उन्होंने लूट करके हमारे लोगों को मार डालने का काम किया नकली दवाएं सप्लाई की और बांट दे दिया कोई जांच नहीं नकली टीका लगवा दिया लोग मर रहे हैं लगातार साइड इफेक्ट हो रहे हैं लेकिन कोई पूछने वाला नहीं क्यों जो बांट ले दिया तमाम जुआ खेलने वाली ऑनलाइन कंपनियों से बात हुई वो जो है उन्होंने सारा प्लॉट किया उनसे पैसा ले लिया और छोड़िए वो अस्पताल जो लूट का अड्डा बने थे जिन्होंने लूटा था लोगों को उन्हें लूटने का लाइसेंस दिया और बदले में इलेक्ट्रोल बॉन्ड ले लिया यह किया नरेंद्र मोदी इलेक्ट्रोल बॉन्ड सभी द, पार्टियों को मिले लेकिन जितनी दागी पार्टियां थी जितने दागी लोग थे उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को दिया जिन दागी कंपनियों के यहां ईडीसीबी इनकम टैक्स पुलिस की रेड हुई है उन्होंने आके भाजपा को दिया उन्होंने कांग्रेस को नहीं दिया उन्होंने किसी और को नहीं दिया इक्का केस जो देखे जाते हैं जैसे टीएमसी को कुछ एक आध दागी कंपनियों ने दिया है एकाध दागी कंपनियों को तमिलनाडु में डीएमके को दिया है लेकिन शेष कहीं पर भी यह स्थिति नहीं हुई सारे दलाली करने वाले सारे चोरी करने वाले सारे डाका डालने वाले सारी बेईमानी करने वाली कंपनियों ने भारतीय जनता पार्टी को दिया बाकी पार्टियों को उन्होंने दिया जिनके ऊपर कोई दाग नहीं तो इससे आप समझ सकते हैं और वो इसलिए भी दे देते हैं कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता उन्हें इनकम टैक्स की उतनी छूट मिल जाती इसलिए आप समझ सकते हैं कि ये खेल किया तो ये जब खेल हो रहे हो तो आप तमाम सारी चीजों को समझ सकते हैं राहुल गांधी ने क्यों कहा राहुल गांधी ने कहा हमारा मकसद है इस देश के संविधान को बचाना हमारा मकसद है इस देश को बचाना हमारा मकसद है इस देश की सीमाओं को बचाना हमारा मकसद है इस देश के युवाओं भविष्य को बचाना हमारा मकसद है इस देश के किसानों को बचाना हमारा मकसद है इस देश की महिलाओं को बचाना हमारा मकसद है इस देश की सांप्रदायिक सद्भाव को बचाना हम उसके लिए काम करेंगे और हमारा न्याय पत्र यानी संकल्प पत्र घोषणा पत्र जो भी कहिए वो मैनिफेस्टो वो इसके लिए बनाया गया है वो कहीं किसी एक समुदाय एक जात के लिए नहीं बनाया गया एक धर्म के लिए नहीं गया सबके लिए बनाया गया और वो इस देश के 90 परसेंट लोगों के लिए बनाया गया है लेकिन उन 10 परसेंट पूंजीपतियों के लिए नहीं बनाया गया उनके लिए हम नहीं करें वो खुद सक्षम है कर सकते हैं उन्होंने लूट के भरा है हम उनकी लूट का माल निकालेंगे तब नरेंद्र मोदी की स्थिति क्या होती है तब झूठ फैलाते हैं कि कांग्रेस विरासत टैक्स लाएगी आपका सब जब्त कर ले जबकि भारत के इतिहास में विरासत टैक्स जो हुआ करता था उसे राजीव गांधी ने 1985 में खत्म किया और तब नरेंद्र मोदी क्या कहते हैं राजीव गांधी ने इसलिए खत्म किया था क्योंकि उन्हें अपनी पुस्तैनी संपत्ति बचानी थी वह भी झूठ बोलते हैं क्यों क्योंकि जो पुस्तैनी संपत्ति हुआ करती थी राजीव गांधी की मां की इंदिरा गांधी ने वो सारी संपत्ति 1970 में इस देश को दान दे दी आज भी बदायूं जिले के में वो तिहत्तर किलो चांदी वहां के कोषागार में रखी है जो इंदिरा गांधी को तोली गई और इंदिरा गांधी ने इस देश के लिए दान देती आज भी रखी है तो इस तरह की जब स्थिति होती है तो आप समझ सकते हैं कि झूठ और नफरत के बूते फैलाते लेकिन राहुल गांधी मुद्दे की बात करते हैं और उस मुद्दे की बात का असर यह है कि आज जब दूसरे चरण का चुनाव हुआ तो देश भर में मतदाताओं ने फिर से एक बार यही कहा कि हमारा वोट संविधान बचाने को हमारा वोट देश बचाने को अब देश और संविधान बचाने की बात कहते हुए वोट डाल रहा है तो इसका मतलब है वो किसको डाल रहा है क्योंकि नरेंद्र मोदी तो वो है जो संविधान खत्म करना चाहते हैं देश खत्म करना चाहते हैं आज भी चाइना ने सियाचीन में जो हमारे क्षेत्र में है उस सियाचीन पे एक रोड बना ली है और यह भारत सरकार नहीं कह रही है क्योंकि वो तो छिपा ही रही है चार हजार वर्ग किलोमीटर जमीन लद्दाख में कब्जा कर चुके हैं अरुणाचल प्रदेश में करीब इतनी कब्जा कर चुके हैं उस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं तो ये सैटेलाइट पिक्चर से वर्ल्ड लेवल पे आया कि साहब यह रोड बना ली और वह सामने आने के बाद में जो गोदी मीडिया का चैनल है आज तक उसने इस पर खबर चलाई तब आप समझ सकते हैं कि सच क्या है। लेकिन गोदी मीडिया नरेंद्र मोदी के लिए हवा बनाने के लिए हेलीकॉप्टर से कवरेज करा रहा है हेलीकॉप्टर उनकी अंजना ओम उन, ओम कश्यप पहुंची उन्नाव में और इसी तरह नफरत फैलाने वाला उन्होंने खेल शुरू किया ही था कि वहां पे जनता ने उन्हें दौड़ा लिया जूतम पैजार हो गई और वो जल्दी जल्दी भाग करके हेलीकॉप्टर में चढ़ी और उड़के निपट ली आप समझ सकते हैं कि अब जनता यूं जवाब देने लगी तो जो ये गोदी मीडिया और ये सब है जो नफरत फैलाते हैं उन्हें यो भगाने लगी है और निश्चित रूप से चार जून को नरेंद्र मोदी को बिल्कुल इसी स्टाइल में इस देश की जनता भगाएगी यह है। संकेत जन, जनता अपने वोट के जरिए दे रही है इसीलिए भारतीय जनता पार्टी जगह जगह बेईमानी करा रही है आज गाजियाबाद में बेईमानी हो रही थी नोएडा में स्थिति यह थी कि सपा का मशीन से निशान और नाम ही गायब था हालत यह है और इसी तरीके से बैतूल में वहां पर राजस्थान में वहां पर बेईमानी की जा रही थी सरेआम जहां से छत्तीसगढ़ में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल वहां पर वोट नहीं डालने दिया जा रहा था लोगों को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था तो यह दशा और यह सब पुलिस की सुरक्षा में हो रहा है बेईमानी हो रही है यह तो मैंने चंद जगह बताई जगह जगह इस तरह की स्थिति हो रही है आप समझ सकते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता के यहां कर्नाटक में पांच करोड़ रुपया पकड़ा जाता है कोई बात नहीं होती चुनाव के वक्त में यह हालत तो आप समझ सकते हैं इतना डर है तभी नरेंद्र मोदी कहते हैं कि दुखी मत हो क्योंकि आप दुखी होने का भी बड़ा वक्त आने वाला है रोने का उनका सिलसिला शुरू हो गया है और आते आते सब आंसू बहेंगे